चैनल पर लगी और भी खबरों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद। नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं सैफ न्यूज़ लाइव। आइए देखते हैं आज की खास खबर। मुंबई और आसपास क्षेत्रों में पिछले 2 दिनों से लगातार हो रही है मूसलाधार बारिश। मुंबई के मुलुंड में कल जहां लैंडस्लाइड हुआ था, तो वहीं आज तेज हवाओं ने बरपाया कहर। तस्वीरों में दिखाई देने वाला हाल है घोड़बंदर का, जहां हर तरफ दिखाई दे रहा है पानी ही पानी। मुंबई एक्सप्रेस हाईवे पर लगे जाम ने आम आदमी को डाल दिया मुसीबत में। मरीन लाइन्स में तेज हवा के चलते लहराने वाले झाड़ का यह वीडियो है चौंकाने वाला।